एक परिवार के साथ रात 12 बजे कुछ ऐसा हादसा हुआ जिसे सुनने के बाद आप भी डर जाओगे। रात के करीबन 12 बजे दिल्ली से गोरखपुर जा रहा था। परिवार में मोहनलाल और सुनीता ये पति पत्नी है और इनका एक 14 वर्ष का लड़का है जिसका नाम अंकित है। ये तीनों परिवार के सदस्य रात के ट्रेन से गोरखपुर निकल रहे थे दिल्ली से। उत्तर प्रदेश के एक छोटे से रेलवे स्टेशन बरेली जंक्शन की ये कहानी है दोस्तों। इस पर एक प्लेटफॉर्म नंबर 7 रेलवे स्टेशन है। इस रेलवे स्टेशन पर रात के 11 बजे के बाद कोई नहीं रुकता।